हेलो नमस्कार गुड आफ्टरनून वेलकम टू एनसीईआरटी वंस अगेन वी आर बैक दिस इज सिमरन सिंह एंड यू ऑल आर वाचिंग अस ऑन पीएम ई विद्या चैनल नंबर 10 और यू माइट आल्सो कनेक्ट विद अस थ्रू यूट्यूब चैनल दैट यू ऑल आर वेल अवेयर ऑफ इट्स एनसीईआरटी ऑफिशियल नाउ इफ यू हैव एनी ऑफ द डाउट्स एनी क्वेरीज डू राइट टू अस इन द कमेंट बॉक्स ऑफ एनसीईआरटी ऑफिशियल सो वट वी हैव टूडे इन दिस सेशन दैट इज शेड्यूल्ड फॉर 2 PM The session will run for half an hour. If you have any of the questions, do reach out to us on the contact number that is displayed on your screens. It is 8800440559. 9 besides the session is for class 10th. So our official mail ID for class 10th is dth.class10@ciet.nic.in. So in today's session, that is for mathematics, it's for class 10th. Our topic is surface areas and volumes part 1. And to make this learning process and make this particular session of mathematics more easy for all our viewers, we are also joined by an expert. Let me introduce her to you. We have with us Ms. Savita Garak. Namaskar, ma'am. Ji, namaskar. Welcome to NCRT. Okay, thank you. Ma'am, let us start today's session. Yeah. Just before that, ma'am is from Geeta Niketan, Avasiya Vidyalay, has joined him from Kurukshetra. If you have any of your questions regarding this particular topic of class 10th, that is surface areas and volumes part 1, do write to us in the comment box. Ma'am would be more than happy to answer all your questions. So ma'am, under this particular topic, areas and volumes, what our students will be learning? All right, Simran, so it is very interesting question that what our students are going to learn today. Because this is not a new name to our students, they have heard about the same topic, surface areas and volumes, in their class 9, in their class 8 as well. But today we will do something new under the same procedure. Okay. So, हमारे students ने पढ़ा है अब से पहले कि cylinder क्या है, cone क्या है, sphere क्या है, what is the volume of a cone, what is the volume of a sphere. तो हम पहले रिकॉल करेंगे यही सब फॉर्मूलास जो हमारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी क्लास 9th में कर चुके हैं बट बिफोर दैट लेट मी एक्सप्लेन देम सम डिफरेंस बिटवीन अ 2D एंड अ 3D शेप विद द हेल्प ऑफ दिस बैंगल वी कैन सी दैट या दिस इज अ बैंगल एंड इफ दिस इज अ बैंगल देन इट इज अ 2-dimensional शेप बिकॉज इट इज अ प्लेन फिगर ओके इट डू नॉट हैव एनी हाइट और वी कैन नॉट से दैट इट इज 3-dimensional बट इफ आई एम हैविंग दिस शेप विद मी So we can see this is like a sweet laddu. So this is not like a bangle. That's why it is a 3D shape and not as a sphere. Our bangle was a circle. This is a sphere. Similarly, we can show them much more shapes. I hope if our students are from class 10, they will be able to answer, yeah, which type of shape is this? This is undoubtedly a cone. Okay, हमने देखा है birthday cap, ice cream. तो हमें पता है ऑलरेडी कि आइसक्रीम कौन है बर्थडे कैप है इन सभी की जो शेप्स हैं इन आर रियल लाइफ दीज आर 3D शेप्स इन द शेप ऑफ अ कोन इसी तरह से सिलेंड्रिकल शेप हेमिस्फेरिकल शेप और इन्हीं सब शेप्स के बारे में डिस्कस करते हुए लेट अस स्टार्ट बिगिन विद द फॉर्मूलास रिलेटेड टू द सेम द फर्स्ट शेप विच आई हैव मेंशनड हियर इट इज अ क्यूबॉइड अगर हमें किसी क्यूबॉइड को एक 2-dimensional शीट पर प्रेजेंट करना है अनडाउटेडली दैट विल बी प्रेजेंटेड एज आई हैव डन हियर लेकिन अगर हमें 3-dimensional शेप विच इज अ क्यूबॉइड इसको रियलिटी में देखना है रियल लाइफ में देखना है देन दिस इज अ 3-dimensional शेप इट हैज लेंथ इट हैज ब्रेथ इट हैज हाइट दैट्स व्हाई इट इज 3-dimensional तो बहुत ही डीप में हमने ऑलरेडी क्लास 9th में पढ़ा है कि क्यूबॉइड का लेटरल सरफेस एरिया हम कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं टोटल सरफेस एरिया कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं टुडे वी आर नॉट गोइंग टू डिस्कस कि ये सब कैलकुलेट कैसे होंगे बिकॉज एक चीज होता है डियर व्यूअर्स दैट इज नोन एज प्रीवियस नॉलेज तो हम ऐसा बिल्कुल मानकर चल रहे हैं कि आपको ऑलरेडी ये सब पता है दैट व्हाट इज द curved surface area or total surface area or volume of the given shapes. So, the lateral surface area of a cuboid means if we are talking about the 4 faces only, first, second, the third is that at the back and this is the 4th face. Means if we leave the top and bottom, then the surface area of 4 faces will be 2h into l plus b. If we talk about the total surface area, then this is 2 into LB plus BH plus HL. 2 into length into breadth plus breadth into height plus height into length.
Similarly, the volume of the cuboid, it is LBH, length into breadth into height. And if we want to find कि अगर हमें किसी cuboidal room में बहुत लंबी या जितना भी maximum length की एक rod हम रख सकते हैं, see this will be the length of the rod जो maximum हो सकती है. उससे छोटी length की तो हम कितनी भी rod रख सकते हैं. So it is known as the diagonal of our cuboid, and the length of this will be under root of length square plus breadth square plus height square. इसके बाद हम discuss करते हैं एक cube को. क्यूब इज अ स्पेशल टाइप ऑफ क्यूबॉइड जिसके अंदर हमारी लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों ही चीजें बिल्कुल इक्वल हो जाती हैं. मींस देयर इज नो डिफरेंस इन लेंथ बिटवीन द लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट. एंड वी आर कंसिडरिंग हेयर ईच साइड टू बी ए यूनिट्स. सो व्हाट विल बी द लेटरल सर्फेस एरिया? इट विल बी 4a² क्योंकि हम समझ सकते हैं कि सभी फेसेस जो हैं इन अ क्यूब वो स्क्वायर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. और एक स्क्वायर का एरिया होता है साइड स्क्वायर. तो अगर फोर फेसेस का एरिया निकालना है, दैट विल बी 4 × साइड स्क्वायर, दैट मीन्स 4a². सिमिलरली व्हाट विल बी द टोटल सर्फेस एरिया ऑफ अ क्यूब? इट इज 6a² एंड द वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब. जैसे क्यूबॉइड में हमने बात की वॉल्यूम L × B × H, क्यूब में इट विल बी A × A × A. After this, the diagonal will again be under root of a square plus a square plus a square. और अगर हम इसे दोबारा लिखे तो it can also be written as √3a² और it can also be written as √3 × a units. Dear viewers, हमें पता है कि जब भी हम diagonal को present करते हैं, that is the side that is n that will be represented in units only. अगर हम वॉल्यूम को प्रेजेंट करते हैं, दैट विल बी प्रेजेंटेबल इन क्यूबिक यूनिट्स एंड आवर सरफेस एरिया विल बी प्रेजेंटेड इन स्क्वायर यूनिट्स. मींस यू कैन प्रेजेंट द सरफेस एरिया इन द फॉर्म ऑफ स्क्वायर मीटर और स्क्वायर सेंटीमीटर एज पर द डायमेंशंस गिवन टू अस. नाउ द नेक्स्ट शेप हियर इज, इट इज अ सिलेंडर. ऑलराइट, अ सिलेंडर. यू हैव सिलेंड्रिकल शेप्ड बॉटल्स विद यू, यू हैव ट्यूब लाइट इन द शेप ऑफ अ सिलेंडर एंड मेनी मोर रियल लाइफ एग्जांपल्स आर देयर. तो सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया इट विल बी 2πRh, वेयर r इज प्रेजेंटिंग द रेडियस ऑफ द बेस एंड h इज प्रेजेंटिंग द हाइट. आफ्टर दिस लेट अस डिस्कस दैट व्हाट विल बी द टोटल सरफेस एरिया. इट इज 2πRh प्लस 2πr²h. व्हाई सो? इट इज 2πRh मींस कर्व सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ द सर्कल एट द बेस plus area of the circle at the another end of our cylinder. So what it is? πr² + πr² So it is 2πr × h + r. Next is volume, which is πr²h. Okay, now we are talking about the right circular hollow cylinder. This is a cylinder जहाँ हमें दिखाई दे रहा है that inner radius is something else. Let it be smaller and outer radius is something else. Let us consider that outer radius to be capital R. तो हम समझ पा रहे हैं कि yes, the curved surface area of the cylinder will be outer curved surface area, यानी बाहर का पूरा portion हमारे cylinder का जो हम touch कर पा रहे हैं, that will be known as outer curved surface area. और ये cylinder अंदर से hollow है, खाली है, तो इसके अंदर के area को भी हम touch कर पा रहे हैं. That means हमें inner कर्व सरफेस एरिया को भी ऐड करना है, प्लस 2πRh इट विल बी. अगर बात करते हैं टोटल सरफेस एरिया की, तो अनडाउटेडली कर्व सरफेस एरिया लेंगे ही, उसके साथ ही साथ जो अपर और लोअर लेवल पर हमारे पास दोनों बेसिस पर इस तरह की एक शेप हमें दिखाई दे रही है, तो उसके लिए क्या करेंगे? आउटर सर्कल में से इनर सर्कल के एरिया को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, विच विल बी πr² − πr², but this is at both of the ends, that's why we have multiplied the same by 2. So this is the total surface area of a right circular hollow cylinder. And what about the volume? Undoubtedly volume hame sirf material ka nikalna hai, to hum kya karenge? Outer volume minus inner volume, that means the final formula will be πh × r² − r². Now let us discuss about a cone. Jab baat aati hai cone ki, to कोन के पास दो तरह की हाइट्स होती है. वन इज अनडाउटेडली स्ट्रेट हाइट एंड अदर इज स्लैंट हाइट.
which is presented as L. The alphabet R that is presenting the base radius. So what will be the value of L? We can see this is a right angle triangle. Therefore, slant height will be equals to under root of h square plus r square. Our curved surface area pi r L. Our total surface area pi r L. That means curve plus the area of the base circle, which is pi r square. So this will be our total surface area. And what will we say about the volume? It is 1/3 of the volume of a cylinder. In our class 9th, we have studied कि अगर हम एक सिलेंडर को पूरा अप टू द ब्रिम फिल कर लेते हैं विद एनी मटेरियल और उसे उसी हाइट के उसी रेडियस के कोन में हम प्योर आउट करते हैं तो थ्री कोन्स ऑफ द सेम हाइट एंड सेम रेडियस उससे फिल कर सकते हैं यानी कोन की वॉल्यूम सिलेंडर की वॉल्यूम का 1/3 होती है. देन अबाउट अ स्फीयर या द सरफेस एरिया ऑफ अ स्फीयर इज 4πr² It doesn't make any meaning here, any sense here कि sphere का curved surface area क्या होता है और total surface area क्या होता है. क्योंकि sphere देखिए आपके पास एक ऐसी shape होती है. This is the shape of a sphere. मैंने यहाँ पर दो अलग अलग hemispheres लिए हैं और उन दोनों को join करके हमने एक sphere frame किया है. तो जो sphere है इसका कहीं पर भी ऐसा portion नहीं है which is plane. This is curved surface overall. So, जो इसका कर्व सरफेस एरिया रहेगा वही होगा टोटल सरफेस एरिया. देयरफॉर स्फीयर का टोटल सरफेस एरिया है 4πr². इसके बाद हम बात करते हैं वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर विच इज 4/3πr³ एंड देन हेमिस्फीयर. हेमिस्फीयर स्फीयर को आपने टू हाफ पार्ट्स में जब डिवाइड किया दैट बिकम्स हेमिस्फीयर. हेमिस्फीयर के लिए कर्व सरफेस एरिया इज हाफ ऑफ दैट ऑफ स्फीयर विच इज 2πr². लेकिन अगर हम बात करते हैं प्लेन सरफेस की तो हेमिस्फीयर के अपर पोर्शन को अगर हम टच करते हैं दैट इज अ फ्लैट पोर्शन प्लेन पोर्शन विच इज सर्कुलर इन शेप. देयरफॉर द एरिया ऑफ दिस सर्कल विल बी एडेड टू फाइंड द टोटल सरफेस एरिया एंड एज अ रिजल्ट टोटल सरफेस एरिया इज 2πr² प्लस πr² विच इज 3πr² एंड द वॉल्यूम विल बी हाफ ऑफ दैट ऑफ स्फीयर विच इज 2/3πr³. Now, let us come to discuss the topic which will be basically asked to our students in class 10. Okay, here we have drawn some of the shapes. In the first shape, we can see this is a tent. And the base of this tent, it can be felt that ये पूरी तरह से एक cylinder है और इस cylinder के ऊपर जो हमने बनाया है that is a conical shape. हम ये देख सकते हैं जैसे दिस इज अ सिलेंडर विद अस और इस सिलेंड्रिकल शेप के टेंट को इफ इट इज अ टेंट ऑफ कोर्स यहां पर जो मटेरियल है दैट इज नॉट प्लास्टिक मटेरियल दैट इज अ क्लोथ. आई हैव अ प्लास्टिक मटेरियल मॉडल इन माय हैंड टू मेक इट द कॉन्सेप्ट क्लियर टू यू एंड इट हैज बीन कवर्ड विद अ कोनिकल टॉप. तो हुआ क्या दो अलग अलग शेप्स को हमने कंबाइन किया. बिल्कुल इसी तरह से अगर हम देखते हैं नेक्स्ट शेप को दैट इज एन आइसक्रीम. तो आइसक्रीम में क्या है द बेस इज अ कोनिकल शेप और उस कोनिकल शेप के ऊपर हमने एक हेमिस्फीयर को जोड़ दिया है. तो अगर जनरली हम पूछें कि इस शेप में जो मेरे हाथ में स्टूडेंट्स को दिखाई दे रही है या तो हम यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं इन द फॉर्म ऑफ दिस आइसक्रीम दो शेप्स जो कंबाइन की गई हैं उन दोनों शेप्स का नाम क्या है दीज आर कोन एंड हेमिस्फीयर वन ऑफ दीज या राइट. And the next shape, undoubtedly, this is a capsule medicine. हम सब खाते हैं और इस तरह का capsule हम सब देखते हैं. तो capsule में basically है क्या? There is a cylinder lying in horizontal form. ऐसा वो vertical form में नहीं खड़ा, lying in this form. उसकी एक side पर एक hemisphere है और दूसरी side पर हमने दूसरा hemisphere जोड़ दिया. तो basically ये जो capsule है, ये कितनी shapes को जोड़कर बनता है? One, 2 and 3 and out of these three shapes 2 are hemispheres and the third one is a cylinder. तो हमारे व्यूअर्स को अभी तक क्लियर हो गया होगा कि इस बार जो क्वेश्चंस आएंगे वो सिंगल सिंगल शेप से रिलेटेड नहीं होंगे बल्कि इट विल बी द कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर शेप्स. हो सकता है किसी एक शेप से कुछ दूसरी शेप को काट दिया जाए या किन्हीं दो शेप्स को जॉइन कर दिया जाए. ऐसे ही नेक्स्ट वन इज दिस डॉल और हम यहां आई हैव अ क्वेश्चन ओवर हियर. फॉर एग्जांपल व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट दिस कैप्सूल दैट इज इन द प्रेजेंटेशन
So it is made up of two hemispheres and one cylinder. So could a two hemisphere be referred to as one sphere if they have the same dimensions and all? Undoubtedly, if both of the hemispheres are there and the radius of both of these hemispheres are equal, we can see that clearly here. So if we'll join both of these, undoubtedly we have a sphere that is here. All right. You are. You may proceed. Okay. So the next question to it is, or I must say next example is this doll here. We can see that hemisphere is given here at the bottom and approximately a cone is here. तो इस तरह के बहुत से एग्जांपल्स हमें हमारी रियल लाइफ में देखने को मिलते हैं जिनको हमें देखना समझना बहुत जरूरी है और तभी हमें समझ आएगा व्हाई वी आर स्टडिंग दीज ऑल कॉन्सेप्ट्स इन आवर क्लास 10. सो द फर्स्ट क्वेश्चन हियर इज, अभी हम क्या करेंगे, कुछ एक शेप्स को ज्वाइन करने पर हमें उसका टोटल सर्फेस एरिया निकालना है या वॉल्यूम निकालना है, तो क्या चीज एड करना, क्या चीज सब्ट्रैक्ट करना, वी विल डिस्कस अबाउट दिस. सो हियर इज first question, two cubes, each of volume 64 centimeter cube. So, okay, if the volume of one cube is 64 centimeter cube, we can clearly see that 64 is the cube of 4. Therefore, the edge or the side of the cube will be 4 centimeter. Now, he's saying us find the total surface area of the resulting cuboid if these two cubes are joined end to end. So, we can see here, first cube is सेकेंड क्यूब है और जब हमने इन दोनों क्यूब्स को ज्वाइन किया तो इन्हें ज्वाइन करने पर देयर इज अ रिजल्टेंट क्यूबॉइड एंड फॉर दैट क्यूबॉइड दिस विड्थ विल नॉट बी चेंजिंग, ये वही रहेगी जो हमारे क्यूब की थी. सो इट विल बी ब्रेथ अगेन सेम विच इज 4 फॉर आर क्यूबॉइड. लेट अस ट्राई टू मेंशन व्हाट विल बी आर लेंथ, व्हाट विल बी आर ब्रेथ एंड व्हाट विल बी आर हाइट. तो अभी हमने ब्रेथ को डिस्कस किया, इट विल बी सेम 4 सेंटीमीटर. अगर हम बात करते हैं लेंथ की, तो डियर व्यूअर्स आप आंसर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में दैट दिस इज द लेंथ ऑफ द फर्स्ट क्यूब व्हिच इज ए व्हिच इज 4, दिस इज द लेंथ ऑफ द सेकंड क्यूब व्हिच इज अगेन 4. सो व्हाट विल बी द लेंथ ऑफ आवर रिजल्टिंग क्यूबॉइड. तो आप तब तक के लिए आंसर करते हैं, हम हाइट को डिस्कस कर लेते हैं. हाइट ऑफ द क्यूब एंड हाइट ऑफ द क्यूबॉइड, देयर इज नो डिफरेंस. Therefore, the height will still remain same, which is 4 centimeter. Now, what can we say about the total surface area of our cuboid? We know the formula, which is 2 into LB plus BH plus HL is similar. Is there any answer about the length? Yeah, it's like A plus A. So I assume it would be 4 plus 4, that is equal to 8. That is equals to 8, right. So it is 8 undoubtedly. And in place of L, B and H, we will put the respective values to get the final answer. So this was all about this. Let us discuss now again the question related to a tent. And undoubtedly the base of the tent is a cylinder and it has been mounted by a cone. So let us discuss what to do in this question. A circular tent, it is in the form of a right circular cylinder and a cone above it. The diameter and the height of the cylindrical part is 126 meter, means the diameter is 126 meter. Okay, if the diameter is 126 meter, what will be the radius? It will be half of the diameter. 63. That means 63, right. And the height of the cylindrical portion that has been given to us to be 5 meter. So we will write that also. See, what we have to find, we also have been given that the total height of the cone and the cylinder, means of the whole tent, the total height of the tent is 21 meter. Out of that 21 cylindrical portion, the height is 5. So what will be the height of our conical portion? The height of our conical portion, it will be 21 minus 5, that means 16 meter. And we have to take care of कि अगर हमने सिलेंडर की हाइट को स्मॉल h assume किया है, तो the height of the cone will be assumed as some other notation. हम उसे capital H assume कर लेते हैं and then it will be 21 minus 5, which is 16 meter.
टोटल सरफेस एरिया ऑफ दिस टेंट हमें निकालना है, तो अनडाउटेडली उसके लिए हमें क्या करना है, हमें कुछ भी ऐसा नहीं दिया कि कोई कैनवस या कोई भी क्लॉथ हमने बेस पर लगाया है, तो बेस को हम काउंट नहीं करेंगे. बट विल बी सिंपली काउंट, वी विल काउंट ऑल द पोर्शन विच इज टचेबल. दिस इज द सिलेंड्रिकल पोर्शन ऑफ आर टेंट जिसे आप टच कर पा रहे हैं, दिस इज द कोनिकल पोर्शन ऑफ आर टेंट जिसे हम टच कर पा रहे हैं, तो दिस विल बी द टोटल एरिया ऑफ द टेंट, मीन्स कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ द सिलेंडर प्लस कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ द कोन. स्टूडेंट्स को ये समझने की जरूरत है कि टोटल सरफेस एरिया पूछा गया है, लेकिन आप टोटल के लिए ये बेस सर्कल ऑफ द कोन ऐड नहीं कर सकते, आप बेस सर्कल ऑफ द सिलेंडर भी ऐड नहीं कर सकते, बिकॉज वो दोनों तो आपस में जॉइंट हैं. तो ऑल द पोर्शन विच इज टचेबल विल बी काउंटेड एज द टोटल सरफेस एरिया ऑफ दैट कंबाइंड शेप. सो इट विल बी कर्व सरफेस एरिया ऑफ आर कोन विच इज पाई आर एल प्लस कर्व सरफेस एरिया ऑफ आर सिलेंडर विच इज 2 पाई आर एच. अब बात आती है कि L कैसे कैलकुलेट करें, क्योंकि L तो हमें दिया ही नहीं. सो L वी नो दिस इज द स्लैंट हाइट, और हमें L कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला पता है, इट इज अंडर रूट ऑफ h स्क्वायर प्लस रेडियस स्क्वायर. सो अनडाउटेडली इट विल बी 16 स्क्वायर प्लस 63 स्क्वायर, और इस इक्वेशन को सॉल्व करके वी विल बी एबल टू फाइंड द वैल्यू ऑफ द स्लैंट हाइट ऑफ आर कोन. और जैसे ही हमारे कोन की स्लैंट हाइट हम निकाल लेंगे, वी विल पुट दैट वैल्यू हियर, वी विल पुट द रेडियस हियर, वी विल पुट द हाइट ऑफ द सिलेंडर हियर, एंड ऑन एडिंग बोथ ऑफ दीज आवर व्यूअर्स विल बी एबल टू फाइंड द फाइनल आंसर. आई वुड लाइक माय व्यूअर्स टू कैलकुलेट इट. एंड नाउ वी आर प्रोसीडिंग टुवर्ड्स आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, बट बिफोर डिस्कसिंग दिस क्वेश्चन आई वुड लाइक टू डिस्कस वन मोर कॉन्सेप्ट, व्हाट दैट इज. सी, अभी हमने जो शेप्स को जोड़ा था, हमने दो अलग अलग शेप्स को ज्वाइन किया और हमें समझ आ गया कि यस, दोनों के ही सरफेस एरियाज को प्लस करना है. बट नाउ लेट अस अज्यूम कि ये जो सिलेंडर है, माय डियर व्यूअर्स, सिंस इट इज होलो, बट हम अज्यूम करके चले इट इज अ सॉलिड सिलेंडर, लेट इट बी मेड अप ऑफ वुड. वुड से बना हुआ हमारा ये सिलेंडर है, और हम क्या कर रहे हैं, अपने सिलेंडरिकल जो ऑब्जेक्ट है उसमें से कोनिकल शेप कार्व्ड आउट कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं. अब ये है वुड का, और जब मैंने इसमें से एक कोन काट दिया तो आपको ऐसा, आई होप ये शेप हमें एकदम डायरेक्टली ऑब्जर्व. यस मिस क्रैक, वी वर एबल टू ऑब्जर्व द शेप दैट वाज प्रेजेंटेड बाय एक्सपर्ट. आई थिंक देयर माइट बी सम टेक्निकल ग्लिच इन दिस सेशन, बट नो वरीज, वी हैव सम ऑफ द इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन टू बी शेयर्ड विद ऑल आवर व्यूअर्स. इन केस यू वांट टू वॉच ऑल आवर सेशंस, ऑब्वियसली they are available on our YouTube channel, that is NCERT Official. Besides, if you have any of your questions, you might write to us in the comment box of NCERT Official. Besides that, let us place our contact number for you so that you can note it down and you may call us there. It is 8800-440-559. And this particular session of mathematics was for class 10th. So the topic that we were discussing was surface areas and volumes, part 1. So if you have any doubts, do write to us on the mail ID that is there on the screen. So it is dth.class10@cit.nic.in. So I think we are joined by expert. Ms. Gra, could you hear me? Yes, I can. Okay, you I can hear. All right. So let us discuss with the same example which we were discussing here. And what it was, we were discussing about कि अगर एक cylindrical shape में से आपने conical shape को cut किया, तो कौन सा area plus करना है और कौन सा area minus करना है. Let me draw another cylinder here, क्योंकि हमें जो draw करना है dear viewers वो paper पर draw करना है. Since I am explaining to you people with the help of this model, yes, this is a cylinder, और इस cylinder में से कौन cut किया, अब जो टच करने वाला पोर्शन है वो इंक्रीज हो गया है, दैट हैज नॉट बीन डिक्रीज्ड, दैट हैज बीन इंक्रीज्ड. तो आप टच कर पा रहे हैं इस कंप्लीट आउटर एरिया को, आप टच कर पा रहे हैं इसके बेस को, तो यू विल ऐड बोथ ऑफ दीज थिंग्स, दैट मींस 2 पाई आर एच प्लस पाई आर स्क्वायर, वेयर अनडाउटेडली एच इज प्रेजेंटिंग द हाइट एंड आर इज द रेडियस. नाउ Dear students, you also have to take care of कि आपको conical portion को भी add करना है. Why so? क्यों add करना है आपको? क्योंकि अभी जो conical portion का अंदर का area है, this all is also touchable.
तो जब आप इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, यू हैव टू थिंक, यू हैव टू टेक केयर ऑफ कि ऑल द एरिया विच कैन बी पेंटेड और विच कैन बी टच्ड, दैट विल बी नोन एज द टोटल एरिया ऑफ दैट कंबाइंड शेप. मीन्स वी हैव टू एड पाई आर एल. दिस इज व्हाट आई वुड लाइक टू टेल यू ऑल. नाउ लेट अस डिस्कस अ क्वेश्चन. अभी क्या है, एक हमारे पास शेप है विच इज सिलेंड्रिकल एंड इट इज अ वुडन आर्टिकल मेड बाय स्कूपिंग आउट अ हेमिस्फीयर फ्रॉम ईच एंड. ईच एंड मतलब हमारे सिलेंडर के दोनों ही एंड से हमने, जैसा यहाँ शेप में दिखाया गया है, दो हेमिस्फीयर्स कट किए हैं. तो जब आपने हेमिस्फीयर्स कट किए, लेट मी शो इट विद द मॉडल एज वेल. ये आपके पास एक सिलेंडर है, इस सिलेंडर के अंदर से आपने हेमिस्फीयर जब कट किया तो हो क्या रहा है, अब हम उस सर्कुलर बेस को तो टच नहीं कर पा रहे जो यहाँ देखा जा सकता है, बट हम इस कंप्लीट हेमिस्फीयर की कर्व सरफेस एरिया को टच कर पा रहे हैं अंदर तक. आप ऐसा बिल्कुल सोच सकते हैं, अगर मुझे इस शेप को पेंट करना है तो कहाँ कहाँ मैं पेंट कर सकता हूँ, दैट ऑल विल बी एडेड, दैट विल नॉट बी सब्ट्रैक्टेड. Yes, so, we'll try to make this quick, Ms. Savita Gar, because we just have 3 minutes left in this session. Ji Simran ji, bilkul. We'll try to conclude within one or two more concepts. Sure. Now, what will be the surface area of this particular shape? It will be 2 pi r h plus undoubtedly the curved surface area of the hemisphere at one end, which is 2 pi r square. Plus the curved surface area of the other hemisphere. We will not take the total surface area क्योंकि ऊपर का जो circle था अभी वहां से depression आ रहा है, हम अंदर के curved surface area को touch कर पा रहे हैं. So our final answer will be 2 pi r h plus 4 pi r square. लेकिन अगर बात वॉल्यूम की होगी, वहां पर कॉन्सेप्ट थोड़ा इजी रहता है. जब आप कोई चीज कट कर रहे हैं तो वॉल्यूम विल बी सब्ट्रैक्टेड, आप कोई चीज एड कर रहे हैं तो वॉल्यूम विल बी एडेड. अब इस यस मिस ग्रा, कुड यू हियर मी? ओके, सो दैट वाज आवर एक्सपर्ट इन दिस सेशन मिस सविता. के बाद हमारे पास यहां एक क्वेश्चन आउट फ्रॉम, एम आई ऑडिबल ओवर हियर? या यू आर ऑडिबल, वी हैव द लास्ट 1 मिनट लेफ्ट, प्लीज ट्राई टू मेक इट क्विक. ऑलराइट, सो इट इज, I just said that this question I would like my viewers to do it on their own, to solve it, but I would like to explain it once. Okay. The edge of the cube, it is 14 and we have cut a cone of maximum size out of it whatsoever. So I think there might be a technical glitch, but it's time to wrap up this particular session. We were joined by Ms. Savita Grak and ma'am was explaining size about possible. The concept of surface has been areas. The edge. Yes, Ms. Savita, we would have loved to continue the discussion, but we had certain time constraints. Thank you so much. All right. So I this is the last question. Till now what we have discussed, it would be quite clear to our students regarding surface areas and volumes. Thank you so much, ma'am. Welcome, and I would like my viewers to solve these two questions which I just have displayed at the last, and if there is any problem or any query, I would like to go through that. Sure, ma'am. Our viewers can write to us at the mail ID that is provided on your screen. It is dth.class10@cit.nic.in. Before ending up this particular session, I have an important information for all our viewers. आप सभी जानते हैं कि 1 से 12 जनवरी तक कला उत्सव आयोजित किया जा रहा है. स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार की पहल पर एनसीईआरटी के सौजन्य से इसे प्रसारित किया जा रहा है और नीचे दिए गए लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं. हमारे बच्चों का मनोबल बढ़ाइए और ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी दीजिए इस सत्र के लिए. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद. इट्स टाइम टू रैप अप दिस पर्टिकुलर सेशन, बट विल बी बैक विद इन फ्यू मिनट्स विद वन ऑफ अनदर सेशंस. नमस्कार.